हेलो हेलो एवरीवन। आज हम लोग संडे है इसलिए थोड़ा सा आप लोग को भी दिखाएंगे। और इतने दिनों के बाद वीडियो डाल रहा हूँ इसलिए हम लोग पहाड़ के बीच में मेघालय घूमने के लिए आए हैं। और मेघालय की ऐसी वैसी जगह पर नहीं जो हमने नहीं देखी या फिर एक्सप्लोर भी नहीं किया। कभी कभार चूक भी गया होगा इसलिए वहाँ पर एक्सप्लोर करने के लिए हम लोग आए हैं। आज आप लोग को सब मेघालय की एक एक चीज एक्सप्लोर करवाएंगे। एक सेकंड रुको रुको। हम लोग वीडियो को शुरू से स्टार्ट करते हैं। हम लोग कहाँ से कहाँ तक पहुँच गया ये सब आप लोग को सिनेमेटिक शॉट के साथ देखने को मिलेगा। आज यहाँ पर आप लोगों को मोटो ब्लॉगिंग भी देखने को मिलेगा, प्लस आप लोगों को ड्रोन शॉट भी देखने को मिलेगा। और इतना एस्थेटिक लुक बाद में जा करके दिखेगा। और बीच में भी देख सकते हैं आप लोग। जस्ट वीडियो को अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए और अच्छे से मजा लीजिए वीडियो का। मैं जितना हो सके उतना दिखाने की कोशिश करूंगा आप लोगों को। आप लोग जस्ट एंजॉय कीजिए इस मेघालय की ग्रीनरी को। आज तो बारिश भी नहीं दे रहा है, बहुत अच्छा मौसम है इसलिए आप लोगों को भी दिखाने के लिए लाया हूँ। और आप वेदर देख करके पता चली क्या होगा कि कैसा क्या वेदर रहना वाले है। और यहाँ पर कितना सुंदर रास्ते के साथ जो रियल आसाम नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं ना, मेघालय का बोलते हैं। आसाम में तो देखने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन आज आप लोगों को एक एक चीज करके दिखाएंगे क्योंकि असम तो हम रोज ही देखते हैं। आज हम लोग आप लोगों को मेघालय एक्सप्लोर करने के लिए लाए हैं। पुलिस बाजार नहीं, मेघालय मतलब कि शिलोंग पड़ जाता है, लेकिन शिलोंग में पुलिस बाजार की तरफ नहीं, हम सोहरा की तरफ जा रहे हैं। और आप लोगों को एक ब्यूटीफुल मोमेंट एंजॉय करना वाला है।